Oh wow, what a volley yaar. Well, that's That busted is the Rocker. man. And Yusuf Yohana in quickly. He's got a chance at a run out, but the ball hits the batsman, Balaji. Well, that's reminiscent New Zealand. अपनाएंगे क्योंकि बाउंसर तो एक डाल चुके हैं तिलक वर्मा और जाके गेंद लगी है स्टंप्स पर। क्या बात है आर्श, कमाल का एग्जीक्यूशन, कमाल की स्किल्स। अर्शदीप सिंह, सिंह इज किंग। बढ़िया गेंद अर्शदीप की यॉर्कर, क्योंकि बाउंसर मार चुके थे, वो विकल्प खत्म हो गया था उनकी गेंदबाजी के लिए। तो दूसरा जो सबसे अच्छा गेंद वो डाल सकते हैं यॉर्कर, उसका प्रयास किया यहां पर। एक और स्टंप्स। ओ ये क्या बात है अर्शदीप, क्या कमाल है आपकी। ऐसा लग रहा है कट कॉपी पेस्ट किया है। ऐसे ही तो तिलक वर्मा को आउट किया था, स्टंप पे लगी थी, स्टंप टूटी थी। Oh my god, oh god. जब तक मेरे साथ थे तब तक मेरे लिए जान दे, और अब पांडे पांडे। कार्तिक के साथ फिल्म में कितनी भी आशिकी कर लो, लेकिन असली आशिकी 3 तो ये किसी और के साथ ही कर रहा है ना। मतलब कुल मिला के कार्तिक के नाम में सिर्फ टिक है, टिकता ये किसी के साथ नहीं है।